नमस्कार दोस्तों। आज हमारे पास एक सेट आया है जो आहूजा 2 जॉन 200 वाट है। तो ये सेट इस साइड ओवरलोड दे रहा है। तो देखते हैं कूलर की क्या प्रॉब्लम है इसमें। ये सेट हम पहले भी रिपेयर कर चुके हैं। पहले तो इसका फ्यूज इसमें है नहीं। तो इसका फ्यूज लगाएंगे। आयरन को अगर आप घर में यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा ध्यान से। इसका जो ओवरलोड था वो चला गया है, तो जुड़ा हुआ था। हेलो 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 सेट तो ऑन हो गया, लेकिन इसका साउंड जो है बहुत ख़राब आ रहा है, बहुत कम भी आ रहा है। देखते हैं ट्रांजिस्टर कुछ शार्ट तो बता नहीं रहा, क्योंकि ओवरलोड इसका जो बता रहा था वो चला गया है। आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए ओवरलोड बताना बंद कर दिया है। ठीक है।
अभी हम इसका ट्रांजिस्टर चेंज करेंगे। दोनों ट्रांजिस्टर निकाल लिया है। ये ख़राब नहीं बता रहा, लेकिन आवाज़ फटा आ रहा है और कोई ओवरलोड भी नहीं दे रहा, तो शक इन्हीं पे है। देखते हैं इसको चेंज करके। देखते हैं दोस्तों इसको चेक करके। ये देखिए दोस्तों, हमारा सेट सही हो चुका है। हेलो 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 हेलो। ओके दोस्तों, थैंक यू।